अगर धीरे चलने से लाइफ में पीछे रह जाते तो कछुआ रेस नहीं जीतता। अगर रात को जागना बेकार होता तो उल्लू को सबसे बुद्धिमान नहीं कहा जाता। अगर वफादारी से ही सब कुछ मिलता तो हर गली का कुत्ता राजा होता। अगर चुप रहने से हार होती तो सांप बिना आवाज के जंगल का राजा नहीं बनता। जिंदगी में सिर्फ सुनी सुनाई बातों पर मत चलो, दिमाग लगाओ, सही रास्ता खुद चुनो। इसने मुझे फॉलो किया है, उसका दिल से शुक्रिया। और जो करने की सोच रहा है, मुझे फॉलो करके अपना यार बना लो। जिंदगी में तुम्हें हमेशा सही राह दिखाऊंगा।